हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं इंस्टाग्राम रील्स के अंदर जो डबल साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, उस प्रॉब्लम को आपको अगर सॉल्व करना है तो मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा कि कैसे आप 1 से 2 मिनट के अंदर उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। रील्स पर हो क्या रहा है बहुत लोगों के साथ में कि जब भी कभी वो किसी भी साउंड पर अपनी वीडियो को बनाते हैं तो वहां पर उनको बैकग्राउंड से डबल साउंड सुनाई देते हैं और उनकी जो वीडियो होती है उसका सारा मजा खराब हो जाता है। बहुत सारे डीएम, बहुत सारे मैसेज मेरे इंस्टाग्राम पर मुझे देखने को मिल रहे हैं, जिनमें सभी का एक ही सवाल है कि भाई हमें डबल साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, आप हमें इसका सॉल्यूशन बताएं। तो मैंने बहुत ज़्यादा इस पर रिसर्च करने के बाद में इसका सॉल्यूशन ढूंढ लिया है और मैंने इस पर एक वीडियो बनाया है जो कि फुल ट्यूटोरियल वीडियो है, जिसमें मैंने सुबह से अभी तक बहुत लोगों की प्रॉब्लम को सॉल्व भी करा दी है। आपकी भी अगर यही प्रॉब्लम है तो आपकी भी जो है प्रॉब्लम मैं 1 से 2 मिनट के अंदर सॉल्व कराने वाला हूँ और किस तरह से कराऊंगा मैं आपको बता देता हूँ। उससे पहले आपको जो है इस वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक का देखना है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। अगर आप इंस्टाग्राम से रिलेटेड पर डे वीडियो चाहते हो तो आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखना होगा। अब गाइस हम यहाँ पर बात कर लेते हैं कि ये जो प्रॉब्लम आपको आ रही है इसको कैसे सोल्व करना है। तो मेरा एक दूसरा चैनल है जिसका नाम है IG हेल्प यूट्यूब चैनल है। उस पर मैं पर डे वीडियो डालता हूं जो कि इंस्टाग्राम रील से रिलेटेड वीडियो होती है, जिसमें मैं आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताता हूं। तो आज सुबह मॉर्निंग में मैंने उस चैनल पर एक वीडियो डाला है जिसमें मैंने आपको इसी का सॉल्यूशन बताया है। ये जो डबल साउंड की प्रॉब्लम आ रही है इसी का सॉल्यूशन बताया है और वो 9 से 10 मिनट की वीडियो है। 9 मिनट की वो वीडियो है, लेकिन वो 9 मिनट की इसलिए है क्योंकि उसमें फुल ट्यूटोरियल बताया मैंने शुरू से लेके एंड तक कि आपको ये प्रॉब्लम किस वजह से आ रही है और इसको आप सोल्व कैसे कर सकते हो। सारा कुछ उस वीडियो के अंदर मैंने आपको बताया। उस वीडियो को देखने के बाद में सभी लोगों की प्रॉब्लम सोल्व हो रही है। अब उस वीडियो का लिंक आपको कैसे मिलेगा मैं आपको बता देता हूँ। ये जो आप मेरी वीडियो देख रहे हो, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएं, वहां पर आपको सबसे ऊपर में एक लिंक देखने को मिलेगा, उस पर आपको क्लिक करना है। उस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना है, स्किप करके नहीं देखना है, शुरू से लेकर लास्ट तक देखना है। उसके अंदर जो मैंने तरीका बताया है बस उसको आराम से आपको फॉलो करना है और देखना आपकी जो प्रॉब्लम है वो कितनी जल्दी से सोल्व हो जाती है। आप खुद कहोगे कि भाई ऐसी वीडियो हमने यूट्यूब पर पहले नहीं देखी है और इससे हमारी प्रॉब्लम सोल्व हो गई है, क्योंकि सुबह से अभी तक बहुत लोगों की मैंने ये प्रॉब्लम सोल्व कराई है डबल साउंड वाली। अब आप जाइए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस लिंक पर क्लिक कीजिए और उस वीडियो को फुल वॉच कीजिए और अपनी प्रॉब्लम को सोल्व करा लीजिए। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी। अगर आपको पसंद आई तो इसको लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।